गुलाबी आके जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभाला मुझको ओ मेरे यारो, संभालना मुश्किल हो गया। Wow, very nice. रोमियो एंड जूलियट, शिरीन एंड फराद एंड हीर राजा की कहानियां तो आपने बहुत बार सुनी होंगी। इस बार जिस खूबसूरत जोड़ी से मैं आपको मिलाने वाला हूं, उन्होंने सारी सरहदें अपनी मोहब्बत के लिए पार की हैं। जी हाँ, आज की जो हमारी गेस्ट हैं, वो गेस्ट जोड़ी से मैं आपका इंट्रोडक्शन कराता हूँ, जिनको आपने आज से पहले देखा था लव स्कूल सीजन 2 के विनर, और मैं आपको आज उनसे मिलाने वाला हूँ और उनकी प्यार की और मोहब्बत की दास्तां आपको उनसे पूछ के बताते हैं। सुनते हैं कि उन्होंने किस तरीके से अपनी इस मोहब्बत को यहाँ तक पहुँचाया और इंडियन मार्केट में अपना किस तरीके से नाम बनाया। शिराज खान शो में आप सभी लोगों का एक बार फिर स्वागत है। डीजे पाशा एंड खेमराज, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। एंड वी विल स्टार्ट फ्रॉम यू पाशा, प्लीज टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ, योर बैकग्राउंड, सो दैट आवर व्यूअर्स एंड ऑडियंस विल गेट टू नो वेयर आर यू फ्रॉम एंड व्हाट यू हैव डन। Hi guys, I'm Pasha. I'm Russian. So basically, I was born in Russia, in Siberia. It's a north part. I'm from good family. My mother is programmer and father is a doctor. So I have done a study for theater and show directing. Now, Kimraj, you tell me your family background, where you born and you have done your education. हाय गाइस, मेरा नाम खेमराज भारद्वाज है। बेसिकली आई एम फ्रॉम हिमाचल और पिछले 25-26 सालों से दिल्ली में रह रहा हूँ, और अपना जो केजी नर्सरी है वो हिमाचल से ही किया है। आफ्टर दैट ऑल माय स्टडी आई डिड फ्रॉम केंद्रीय विद्यालय, और फादर एक पैरामिलिट्री फोर्स में है, थे, अब रिटायर्ड है, और मम्मा हाउस वाइफ है, और एक ब्रदर है, दैट्स इट। Wow, quite interesting. I mean, now we want to know, Pasha, Kemraj, how you guys met? In gym we met. So I joined it a new gym, and there I'm the first one who see Raj, and what I can say, I like him from a first scene. So. Basically, gym. हमारा एक gym club है. उसके हम दोनों मेंबर थे और अभी भी उसके मेंबर है। कहाँ पर? सिटी वॉक, फिटनेस फर्स्ट के मेंबर है। तो वहाँ पर हम डेली वर्कआउट करने के लिए मैं जाता था, तो नॉर्मली इसके साथ हल्का फुल्का इंटरेक्शन देखना, तो फिर धीरे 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 चीज़ स्टार्ट। कौन से ईयर की बात है? 2000 नेक्स्ट अराउंड 7 इयर्स बैक, 14 और 15। ऑलराइट, so since how long Pasha you are in India? Also like, oh god, now I stop counting. I guess maybe 7-8 years. Okay, and then how you start your professional journey in India? Like you came here as a DJ, because now you play as a DJ, but before that when you came to India, you start your career as a DJ or no? I came as a model, just to explore India, just like to see different cities and little bit work. So after that, I feel like I like I fall in love with Indian Bollywood music, and I saw that okay, from before I want to be DJ, and this is the right time that I can start my learning. And so like this, I start to learn DJ and go into this career in this line. Okay, and what about you, Kemraj? मेरा बेसिकली स्टार्टिंग से बिजनेस मैंने अपना सेटअप कर रखा है फॉर वेबसाइट डिज़ाइन डेवलपमेंट एंड डिजिटल मार्केटिंग। तो आई कैन गिव यू वन स्टॉप सॉल्यूशन अबाउट डिजिटल मार्केटिंग, जो भी चीज़ें करनी है वो सारे के सारे। बट बेसिकली मेरे यहाँ के क्लाइंट नहीं, यूएस और कनाडा के क्लाइंट्स हैं, नॉट वर्किंग फॉर इंडिया। ओके, दैट्स नाइस। सो व्हेन यू गाइस डिसाइडेड टू गेट इनटू लव स्कूल सीजन 2, I mean, what is the reason behind to get in that? There was absolutely no reason. Just generally, I see in Facebook some promotion that they looking for couples, and I thought it will be interesting. So it just, you know, like a 1 second decision. I believe that you have to take decision very fast. If you see something and you feel like okay, it's interesting, you should go for that. So it was just a chance. I told Raj that let's go, and
Pooja. Well, he was not that much agree because he's not from that entertainment industry. And okay, then finally. So it means it was you who asked him to come and go. Yeah. Like she told me ki it's good for her career. Okay, or matlab just interesting. Unique hai. Not specially for career, but it's very interesting experience. So just because of her, you participate in that show? Yeah. Okay. मेरा कोई भी entertainment से कोई लेना देना नहीं है. Okay. और ना ना मेरे को कैमरे की पहले आदत थी. अब ओके ओके है सारी चीजें. मतलब पहले मेरी बहुत ज्यादा फटती थी. अगर मेरा कोई इंटरव्यू देखेगा उस टाइम पे तो उसे पता चल जाएगा. तो पहले जब आपने इस शो में एंट्री की तो फैमिली बैक जो फैमिली का जो नजरिया था उनका कोई रिएक्शन नहीं आया कि आप ऐसा शो में जा रहे हो एक लड़की के साथ जा रहे हो? भाई मैं इस मामले में मेरी जो राय है ना ये मैं हर किसी को सजेस्ट करूंगा ठीक है कि आप जो भी काम कर रहे हो ना एटलीस्ट मतलब जो आपके क्लोज वंस है ठीक फ्रेंड हो गए और अपने फैमिली वाले एटलीस्ट उनको ये सब चीजें एकदम क्लियर करके रखो कि एटलीस्ट आपको इन फ्यूचर कहीं पे भी कोई क्रॉस चेक नहीं. मैं एक जगह झूठ बोलूंगा मेरे को उसको कवर करने के लिए एक दूसरा झूठ बनाना पड़ेगा ठीक है. मैं सारे पत्ते खोल करके रखूंगा तो इट्स इजी टू कंटिन्यू थिंग्स जैसे मैं चाहता हूँ. दैट्स इट. एब्सोल्युटली यही है. सो हाउ इज योर फैमिली रिएक्शन व्हाइल पार्टिसिपेटिंग इन दैट शो? Oh, very nice. My mom before told me that you should try on TV or in some movie because I'm very active and I'm changing my hobbies just like that. Like for 1 year I'm into the sport, I'm doing that body fitness, also going to the stage, showing muscles, this, that. Then after 1 year I becoming, okay, not interesting. I want to do fire show dance, then I become fire show dancer. Then it's like changing that I want to be model, this, that. So it was also interesting as a new experience to try yourself when you like just starting to see who you want to be in your life. You should explore different things. It's not like when you are 15 you decide that I want to be a doctor, then you should be a doctor. Maybe after a few years your mind will change, maybe your interest will change when you develop yourself. And that's why I think you should try everything, and at the end, life will tell you that okay, you should go to this line. Like it will happen automatically. Why did you choose to work in Russia? Because why in India only? Because 6 months working, 6 months close. वहाँ पे minus temperature में जाता है. मैं मतलब तीन बार गया हूँ. ठीक है. तो temperature हमारी तरह नहीं है. -40, -50. तो इस तरीके के जो हमारे ट्रेवल इश्यूज आते हैं क्लोज कुछ नहीं होता. हर चीज वर्किंग होती है बट एक लिमिट वाली चीज होती है ना. तो वहां पे लोग भी कम है और फिर उस तरीके से जरूरतों का सामान भी उनको मतलब हमारी तरह यहाँ पे भाई ना तो रेडियां लगती ना फिर मॉल जैसी चीजें ओपन नहीं रहती. वहां पे आपके पास गाड़ी में जाओगे अगर गाड़ी आप भूल गए कहीं खड़ी करके तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा कि आप गाड़ी को ढूंढना. क्योंकि स्नोफॉल इतना ज्यादा हो जाता है कि विदिन 15-20 मिनट्स सारी कार कवर हो जाएगी और आप जाओ फिर आप मॉल से नॉर्मली अब चीजें खरीद सकते हो. टेम्परेचर माइनस में है बट इनसाइड बिल्डिंग सारी की सारा टेम्परेचर मेंटेन है. दे नॉट यूजिंग ब्लोअर्स, दे यूजिंग दिस हॉट पाइपलाइन वाटर पाइपलाइंस टू मेंटेन दैट टेम्परेचर. सो दैट्स नॉट अबाउट वेयर आई वांट टू वर्क, इट्स अबाउट वेयर आई फील कंफर्ट टू लिव. यस. एंड ऑफ कोर्स इंडिया बिकॉज ऑफ टेम्परेचर, बिकॉज ऑफ यू नो यू गाइस हैव सो like great opportunities, you have different food here, vegetables, fruits and all colors. So I fall in love with country, that is the main reason why I stay. She likes summer basically. Oh really? Like yeah. Everything, of course. I like weather, I like food. She don't like winter, she likes summer. Yeah, because she has seen in Russia the minus temperature. Obviously she loved it in the summer season is more. It depends when life will bring you. Right. If life maybe bring me in other some country and I generally like all the same time I like things there, then yeah. I can stay there. When you see that your things going good, life helping you, some luck going to your hands, of course you will stay. So how was the experience in that show? Well, experience was amazing, very interesting. Of course it's like, you know, first I cannot believe that we are selected. I'm thinking like how this possible, because I don't know why I was this much not confident.
about ourselves, but it's, you know, sounds like magic. Like, okay, you are just a simple person and someone select you for TV show and they will show you. नहीं, अपॉर्चुनिटी एक अच्छा था कि थोड़ा सा इसे अपॉर्चुनिटी भी बोलो और ऊपर से फिर एक डिफरेंट मतलब जो मेरा कंफर्ट जोन है मैं उसको हट करके वहाँ पे गया. ठीक है, यहाँ पे एवरीडे जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था वो एक ये है कि हाँ मतलब टोटली डिफरेंट. आई कैन नॉट लिव विदाउट सेल फोन. ठीक है, मेरा सारा का सारा काम ऑपरेट सेल फोन से होता है. करेक्ट, एक टेक्नोलॉजी के इर्द गिर्द घिरा रहना, लैपटॉप, ईच एंड एवरीथिंग. तो वहाँ पर 28 दिन के लिए विदाउट सेल फोन. ठीक है, और मतलब बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, एक डिफरेंट टाइप का एक्सपीरियंस कि हाँ आपको आप 10-15 लोगों को आप सिर्फ टीवी शो के पर्दों पे देखते हो. ठीक है, बट उसके पीछे कम से कम 150-200 लोगों का हाथ होता है. हाउ दे डूइंग थिंग्स, मतलब थोड़ा सा गेट टू नो हाउ एक्चुअली थिंग्स वर्किंग. मेनी पीपल थिंकिंग कि हाँ रियलिटी शो स्क्रिप्टेड होते हैं भाई, वो इनको करने के लिए बोलते हैं, ये करने के लिए बोलते हैं भाई. And we saw like this, like I saw they already have some selected people, so definitely they will take these people for the show. मतलब ये चीज़ That's why I thought we not have chance. नहीं, यही चीज़ पहले क्लियर करूंगा कि जैसे कई लोगों के मिथ आता है. ठीक है, ये आपकी और भी जो भी ऑडियंस है उनके लिए भी. ठीक है, जैसे मेरे पास भी आते हैं, अरे भाई यार मेरे को ना किसी ने बिग बॉस में सिलेक्ट करने के लिए इतने पैसे मांगे, ये मांगे, वो मांगे. पहले शो का नाम क्रॉप कर लेना. ठीक है, तो जैसे बहुत सारे शोज है, मैं भाई मेरे को इस शो से किसी ने ऑफर दिया है इतने रुपए, वो सब चीजें नहीं करते. ठीक है, जो प्रोफेशनली कास्टिंग के लिए काम कर रहा है, ठीक है, वो अपने ब्रांड नेम और अपने काम वर्क के लिए काम कर रहा है. ठीक है, और वो बहुत प्रोफेशनली काम करते हैं. और अगर आप देखोगे मेरे को कि भाई मतलब मैं हमेशा ना दाढ़ी में रहता हूँ, अगर मैं जब शो पे नहीं था और जब मैं भी टीवी पे एज अ व्यूअर देखता था तो मेरे को ऐसा लगता हाँ भाई स्क्रिप्टेड है ये सब चीज़ें हैं. तो वहाँ पर आपको कुछ भी नहीं बताया जाता, वो बोलते भाई तेरी मर्जी है, तेरी इच्छा है, तूने करना है तो कर, तुझे लगता है सही, तेरा ईमान तेरे को इजाज़त देता है, कर, नहीं तो मत कर, खत्म कहानी. ठीक है, दे विल नॉट जज यू अकॉर्डिंग टू दैट. और दूसरा ये है कि भाई वो हर एक चीज का प्लान आउट करते हैं. मतलब जैसे हम अभी हम ये शो कर रहे हैं, ठीक है, हमारे पास कोई स्क्रिप्ट नहीं है, बट हमने एक आपने एक ब्लूप्रिंट बना रखा कि यार मेरे को ना ये चीज पूछनी है, मेरे को वो चीज पूछनी है. और यही एक ब्लूप्रिंट को कभी भी आप स्क्रिप्ट नहीं बोल सकते. ठीक है, तो हर उन्होंने अपने पूरे प्लान्स बना रखे हैं, अभी मेरे को इस एपिसोड में ये करना है, उस एपिसोड में ये करना है, बट जो कंटेस्टेंट काम कर रहे होते हैं वो उसी तरीके से चीजें चलती है. So, is there any strategy while getting in that show before? No, because as a couple. No, we didn't expect that we will get inside. That's why we didn't. मेरे को सबसे अच्छी चीज़ ये लगी, ठीक है, मतलब हमारा जो जिन्होंने हमारी कास्टिंग की थी वो दिल्ली की फर्म है. तो फिर जब MTV से कोई एक आया था फाइनल अप्रूवल के लिए, तो उन्होंने भी यही चीज बोली. मतलब मैंने उनके सामने खुल करके ये वाली बात बोली कि भाई यार मतलब हमारे बीच ना वैसी वाली दिक्कत थी, मैं मतलब मैं फेक नहीं दिखा सकता हूँ कितनी देर, क्योंकि मैं आई एम नॉट अ एक्टर. ठीक, तो मैं ज्यादा देर को चीजों पे फेक नहीं कर सकता हूँ. तो उन्होंने बोला भाई जो एक्चुअल प्रॉब्लम है तू उस पर बात करना, तेरे को किसी ने ये नहीं बोला. जबरदस्ती जैसे कई बंदे होते नहीं भाई हमारे बीच ना ये ड्रामे हो गए, वो ड्रामे हो गए, हमारे बीच का सिर्फ इतना सा था कि लाइक समटाइम्स शी नॉट अंडरस्टैंडिंग कि she always think that she is right and I'm like wrong. Like every human sometimes cannot understand other human. Absolutely. So that's it. Little bit not that communication को हम वैसे बोल सकते कि expression. ठीक है, not that communication. We can communicate. ठीक है, अब मेरे को भी आती है इसकी language और मतलब हर चीज खिचड़ी में भी communicate कर लेते हैं. Problems. Some problems couple can fix. Some problems this much difficult and you have totally different position that you guys just cannot match. Absolutely. So it's very important to understand and recognize that is the things that you can work on it. Otherwise, you are just wrong people for each other and you never will be agree to do something like to ask something from your partner, but he don't want to do that. He don't want to leave this with you, like offering his type of life, but. ओके केमराज, बिकॉज आप इस इंडस्ट्री से कभी बिलोंग नहीं किया, अगर आपने ये शो जीता, शो जीतने के बाद आपको बहुत सारे ऑफर्स भी आए होंगे, तो हाउ यू मैनेज ऑल दिस?
जो नॉर्मली हमारे पास ऑफर आने लगे कि भाई गेस्ट अपीयरेंस के लिए आओ या फिर मतलब प्राइवेट पार्टीज जो शोज जैसे एंटरटेनमेंट वाले जो डीजे वाले शोज हैं, तो मैं नॉर्मली इसके साथ जाता था, ठीक है फोटो वोटो खींच ली, हाँ ठीक, जब तक वो एक फेम वाला पीरियड रहता है ना right. तब तक जब तक लोग जब तक दूसरा सीजन नहीं आता Correct. ठीक है तब तक हर कोई जानता है, उसके बाद भी लोग जानते हैं, बट वो जो क्रेज होता है ठीक है Correct. वो फिर वो वाला क्रेज कम होने लग गया, फिर मैं इसके साथ स्टेज पे जाकर के एज अ एमसी परफॉर्म करने लगा yeah. ठीक है लाइक बिकॉज आई मेरे को अंदर से वो है कि अगर मेरे को लिरिक्स आते हैं ना किसी गाने के या फिर तो रैपिंग वाला हल्का फुल्का शौक, ठीक है मैं लिखता नहीं हूँ बट जैसे छोटे मोटा जो भी है हाँ मतलब पंजाबी सॉन्ग्स वगैरह ऑन शोज में परफॉर्म करता हूँ, जैसे इसके साथ कोई भी सॉन्ग प्ले हो रहा है ठीक है. सो हाउ इज द एक्सपीरियंस व्हाइल वर्किंग विद योर पार्टनर एंड योर एक्सपीरियंस एज वेल के पाशा को लाइफ पार्टनर की तरह भी रखा है आपने, सोचा है लेके चल रहे हो, काम भी साथ कर रहे हो, तो कैसा ये एक्सपीरियंस है? मतलब तब्दील होता है, देखो एक्सपीरियंस टोटली हर टाइम का डिफरेंट डिफरेंट होता है ठीक है, कई मूड के ऊपर डिपेंड रहता है भाई, कई बार क्या होता है कि मेरे काम की कहीं और की फ्रस्ट्रेशन है तो भाई वो कहीं ना कहीं आती है, इतना भी कोई झूठ बोल ले ठीक है कि नहीं यार मैं ये इफेक्ट नहीं होता, आपको चीज़ें इफेक्ट करती है ठीक है, क्योंकि 24 आवर आपके दिमाग में चीज़ें घूमती रहती है तो वो कहीं ना कहीं आप रिएक्शन चीज़ों का निकालते हो, बट इट्स लवली टू वर्किंग विद योर पार्टनर. The key to successful work with each other, it's make a difference in your mind. At work, you are not husband, wife, boyfriend, girlfriend, friends or who. You have to take it professionally. Absolutely. I am a DJ, he doing his part, and you should clearly understand that all other couple fights you have to leave behind. That's all things in home. And if you not agree with something in professional way, like yeah, that's also daily. Happened that I want to play some songs and he telling me no, play these songs, then it's, you know, a little bit like not fight, but little bit argument. Yeah, no. Yeah, it's coming. Yeah, because I cannot explain him my all years of study and experience why not this song. Absolutely. Why this song? I know I am right and it's based on my experience, on my work that I am professional DJ. मैं जो एक काम करता हूँ वेबसाइट डिजाइन डेवलपमेंट और डिजिटल मार्केटिंग का, वो मैं इंडिया में इसलिए नहीं करता क्योंकि यहाँ पे लोगों को ना आपकी क्वालिटी से मतलब नहीं है. यहाँ पे अगर मैं किसी को वेबसाइट की कोटेशन दूंगा 50,000 रुपए की, तो वो मेरे मुंह पे उल्टा रिप्लाई करेगा, भाई मेरे को अगला बंदा तो 20,000 रुपए की कोटेशन देकर के चले गया ठीक है. बट सेम थिंग गोज विद हर, क्योंकि यहाँ पर आपको मार्केट टू मार्केट अपना काम को मतलब आप अपने काम को मॉडिफाई करना पड़ता है ठीक है, क्लाइंट एब्सोल्युटली को खुश रखना ठीक है. अब क्या है कि भाई जैसे हम प्राइवेट पार्टी में गए ठीक, अब वहां पे ना स्किल्स नहीं, राइट, ट्राई टू अंडरस्टैंड ठीक है. हां वो चीज वो आपकी स्किल्स को जानते हैं, वो आपके नाम को जानते हैं, तभी वो आपको बुला रहे हैं ठीक है. अब क्या है कि भाई पी रखी है भाई, उसका मामा आ गया, ताऊ आ गया ठीक है, उस साले ने एक को ये चूतिया से गाने की डिमांड कर दी कि भैया मेरे को तो अब इस गाने पे डांस करना है ठीक है. अभी नहीं, जब मैं इसको बोलता हूँ भाई उस गाने को स्विच कर दे, नहीं ये बोलती नहीं मेरे को ना उसको मिक्स करना है. अबे भैया वहां पे क्रिएटिविटी नहीं दिखा, क्रिएटिविटी यू हैव टू शो देयर वेयर द पर्सन कैन रिस्पेक्ट दैट थिंग, अंडरस्टैंड, वरना वो आप पूरी पार्टी अच्छी कर दो ठीक है. आपने उनके चार मनपसंद गाने नहीं बजाए, सॉन्ग नहीं बजाए ना, तो यही बोले ओ भाई मजा नहीं आया. ये लाइव एग्जांपल है, मैं बहुत सारी पार्टीज है, बट मैं एक दूंगा, बंदे ने हयात बुक कर रखा था दिल्ली का ठीक, उसने एक ही गाना 7 बार बजवाया है ठीक है, 8वीं बार हमने बजाने से इनकार कर दिया क्योंकि भाई ये बहुत बार रिपीट हो रहा है, मतलब जैसे इसने बोला कि यार ये बहुत बार रिपीट हो गई, तो बोलता नहीं भाई मजा नहीं आया. हां 3 घंटे प्ले करके वो बोल रहा भाई मजा नहीं आया, जबकि उसकी पूरी पार्टी पागल हो गई नाचते. करेक्ट. So, I mean, Pasha, how difficult for you to be, you know, playing in a Bollywood songs, obviously, because... Right now, absolutely not difficult. Uh-huh. Bollywood and Punjabi. When I start, that's always based on my interest and my love for Bollywood. And people also, they feel, if you enjoy yourself, if you bring in this energy that you like the music and you want to share these emotions with people, it will go successfully. So no language barrier for you? See, if you're talking about songs, of course some new song coming, I have to work on it, I have to translate, I have to see the moves, I have to see the
like meaning then I can judge which time, which part of my show I can include the song. It's not that much easy how people think that you just taking top 20 songs and just play it just like that. How so many foreigners right now, India is very popular for work also. So they come in, they think in 1-2 months I will learn. Then I will play top 20, but no, it's not working like that. India, not like 10 years before that you can just be a female DJ or you can just be a like foreigner and this is enough to get work and get paid. Right now you should be best on your skills, on your understanding, to judge people, you have to be promoted, you have to do everything to stay on this market. Absolutely. Plus, every time you have to bring new things, like I'm daily doing some study and people asking me, if you are already DJ for so many years, what you studying? Correct. I'm studying very different things. I'm studying also marketing, like psychology, to understand the crowd, what they thinking, how India changed, that all things I have to notice, and every time I upgrade your performance. Correct. So right now, last 1 year, I'm learning the singing also. Oh, very nice. So Hindi songs. Hindi songs. Yeah. Can you sing for us? Yes, yeah. She start learning. I mean, a little bit. We want to hear from you. Gulabi aaki jo teri dekhi sharabi ye dil ho gaya sambhala mujhko o mere yaaro sambhalna mushkil ho gaya. Wow, very nice that you guys married, right? Yes. Most of the people didn't aware that you guys are married. So how does it happen and in which year? From last three years. Oh, officially married. Okay, officially married. मतलब यहाँ वाली नहीं की, उसके बाद यहाँ वाला प्लान आउट चीजें की, थोड़ी सी चीजें बिगड़ गई, उसके बाद फिर आपका पेंडेमिक ये सब चीजें, ठीक है? Okay. तो लाइक ठीक है, एक राइट टाइम का डिसीजन, वो सिर्फ एक पेपर फॉर्मेलिटीज होती है, ठीक है? एट द एंड आपको रहना साथ में, तो ये चीजें मैटर नहीं करती. सो हियर विद अस डीजे पाशाडॉल एंड खेमराज फ्रॉम लव स्कूल सीजन 2 विनर. और अब हम के साथ करते हैं रैपिड फायर क्वेश्चन आंसर. व्हाट कलर ऑफ वार्डरोब पाशा दूल्हा? मिक्स्ड. ओके, हु यूज द व्हाट्सएप मोर? मी. अमंग यू हु आर द मोस्ट रोमांटिक? 50-50 बोथ. ओके, डिपेंड ऑन द सिचुएशन. हु डिसाइड योर हनीमून डेस्टिनेशन? We'll decide. Not right yet. We not have like honeymoon destination because DJ tours, it's every time like honeymoon destination. For you. For right. Us, we travel, yes, to other country. You. Okay. Are women complicated? All. Okay, for you. Dark chocolate or milk chocolate? Milk chocolate. Better no chocolate, healthy food. झूठ बोल. टेक्सटिंग और टॉकिंग? ऑन फोन और ऑन वॉइस मैसेज. अ वॉइस मैसेज. ओके, व्हिच प्लेस यू गाइस वांट टू ट्रैवल? रियो. डू यू बिलीव इन डेस्टिनी? आई बिलीव दैट लाइफ गिविंग यू अ साइन एंड यू हैव टू फॉलो दिस साइन. ओके, what something new happening in your life right now? New experiments. Yeah, in last lockdown लोग अपनी हेल्थ के बारे में ध्यान रख रहे थे. मैम को पियानो सीखना था, नया पियानो खरीदा गया. फिर मैडम ने उससे पहले वो जैम्बे सीखना था, जैम्बे खरीदा गया. ठीक है, सो शी इज वेरी क्रिएटिव. देन दे वांट टू बी डिजाइनर, देन दे बाय दिस डमी. व्हाट makes her smile and scare you the most? Yes. Nothing can make her smile. Oh. What? And what scare her most? No. Like small thing can make her smile and scare cockroach. Yeah. Okay. If you could secretly seek into one person life, who would be? Maybe I will select some DJ Snake or some successful yes. DJ to see the tricks and how things inside. One thing you want to change about her?
cannot. Obviously you cannot, then, of course. Then she start listening. Before reacting, she listen. After that, she can react. Okay. Sunrise or sunset? Okay, sunset. Sunrise cannot wake up on sunrise. So forgot I'm a DJ. If you could be any animal, what would it be? Why? Lion. What? A reason everyone knows. And what about you? Because you're the zodiac sign is lion. And no. What about you? Animal, I will be some bird, maybe big eagle who can fly here and there, watch things. If someone want to catch, then you shoo. Okay. Tell me one secret about her. You say you are very good in keeping secrets. Now it's time to prove your worth. No, it's about that secret. Like, yeah. She's very punctual for the time, ठीक है कि मतलब time and जो मतलब जैसे अगर कोई event है या फिर जो भी occasion है occasion के according तैयार होना. Okay. Do you consider him as a fun person or a boring person? Fun person. Okay. He is very fun person, of course. If you could switch. Live with a celebrity for a one day life, who would it be? Amitabh Bachchan. Okay. And what about you? Maybe Neha Kakkar. Neha Kakkar? Yeah, because she is the most top paid singer in India. Oh, very nice. Hamare show ke bare mein kya kehna chahenge? भाई अच्छा लगा इंटरेक्ट करके और अपनी चीज़ें बता करके. ठीक है, मैंने प्रीवियसली भी आपके और भी एपिसोड्स देखे हैं. आप डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को लेकर के आए हो और इट्स नाइस. दैट्स अमेजिंग दैट यू गिव इन अपॉर्चुनिटी टू पीपल दैट यू इंटरव्यू डिफरेंट कपल्स और आर्टिस्ट और फेमस people that we can share our experience, and if it will help even single person, that will be a success. Thank you so much. Thank you for being with us in our show, and I hope you like the story of Pasha and Khemraj. And if you like this story, please do subscribe our channel and do share and like our video. Thank you so much.